ना इस गाड़ी के इंजन में कोई आवाज थी, ना ये गाड़ी के अंदर कोई मसला, लेकिन एक प्रॉब्लम आ रही थी कि ये गाड़ी थोड़ी देर चलने के बाद पिक डाउन हो जाती थी। इस गाड़ी के क्रैंक के पीसेस जो है वो डैमेज हो गए हैं, चेक कर सकते हैं आप। और ये मसला तब आया जब गाड़ी का चैम्बर नीचे से हिट हुआ और मुकम्मल इंजन ऑयल निकल गया बाहर, और दोबारा नए इंजन ऑयल डाल के चलाते रहे 5 साल, ये गाड़ी बिल्कुल ठीक चलती रही है। लेकिन अभी इस गाड़ी के अंदर तब से अभी तक यही फॉल्ट है कि ये इंजन ऑयल लाइट आ जाती है और रॉक आर्म ऑयल सेंसर वो तब उसकी लाइट शो होती है जब उसको या तो पूरा ऑयल नहीं जाता या वो कंप्यूटर का मसला होगा। इन्होंने गाड़ी का कंप्यूटर भी चेंज किया, वायरिंग भी चेंज की, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। स्टिल यही मसला था। अल शरीफ ऑटो पे हमने चेक किया तो इस गाड़ी के क्रैंक के पीसेस जो है वो फुल डैमेज हो गए हैं, यहाँ तक कि ये प्लेट भी फुल डैमेज हो गई है। ये आप चेक कर सकते हैं। वक्त आप अपनी गाड़ी को जब भी किसी मैकेनिक से चेकअप करवाते हैं तो वक्त पर, मेरी ये आपको मशवरा है कि आप वक्त पर अपनी गाड़ी को चेकअप करवाते रहें किसी अच्छे मैकेनिक से। और दूसरे नंबर पे, जब आप कहीं जाते हैं तो कोशिश किया करें, अगर आपकी गाड़ी खुदा ना खास्ता नीचे से लग गई है तो फौरन गाड़ी खड़ी करके चेक करें ताकि ऐसे नुकसान से बचा जा सके। अभी इस गाड़ी की क्रैंक काफी ज्यादा डैमेज हो गई है, वो भी हम इसकी रिपेयरिंग की तरफ जाते हैं। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्ट्रीशियन। अल्लाह हाफिज।